हेलो नमस्ते सत श्री अकाल। मेरा नाम है नितिन और आज मैं आपको कोई टिप्स और ट्रिक्स नहीं बल्कि अनबॉक्स करने जा रहा हूँ हेडफोन। ये मेरी पहली अनबॉक्सिंग वीडियो है, तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये है वो हेडफोन जो मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किए थे और इसके बॉक्स पे लगभग 7 या 999 रुपये प्रिंट किए गए हैं। हालांकि ये मुझे 6 या 999 में मिले हैं। तो आइए देख लेते हैं इसकी अनबॉक्सिंग करके। तो दोस्तों, बॉक्स कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर कुछ आपको बताया गया है, ये वाटर रेजिस्टेंस हैं, स्वेट प्रूफ हैं, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, देख लेते हैं कि बॉक्स के अंदर हमको क्या क्या दिया गया है। सबसे पहले तो हमको दिख रहा है यहाँ पर हेडफोन और यहाँ पर नीचे दिया गया है पाउच। देख लेते हैं, इस पाउच काफ़ी अच्छा पाउच है। देखते हैं इसके अंदर क्या है। इसके अंदर हमको दिया गया है डाटा केबल, या आप कह सकते हैं इसको चार्जिंग केबल भी कह सकते हैं। और साथ में दिया गया है हमको ईयरबड। ये ईयरबड आपको दिया गया है कि आप अपने काम के हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। और शायद ये है वारंटी कार्ड है शायद। इसको रख लेते हैं साइड। अब देखते हैं। और ये हमको कुछ यूज़र मैनुअल दिए गए हैं। तो इसको रख लेते हैं साइड। देखते हैं अब हेडफोन। तो दोस्तों, हेडफोन कुछ इस तरह से आपको दिखाई दे रहे हैं। और ये ब्लूटूथ हेडफोन है, देखिए। और ये रहा इसका माइक। और ये वॉल्यूम अप और डाउन बटन। और आप देख सकते हैं कि बीच में स्कल कैंडी का लोगो भी दिया गया हुआ है। तो दोस्तों, इसको ऑन करके देख लेते हैं तो कैसा दिखाई देगा, कैसा नहीं। आप देख रहे हैं यहाँ पर रेड ब्लिंक कर रही है, रेड डॉट ब्लू। इसका मतलब ये पेयरिंग के लिए शुरू है कि आप अपना मोबाइल पेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। और अब मुझे दीजिए इजाज़त, मैं मिलूँगा आपको अगली वीडियो में। धन्यवाद।